तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। तो आज हम देखेंगे शिमला और टमाटर का सब्जी बना के कि कैसा टेस्ट रहता है। तो चावल तो बन चुका है अपना, तो शिमला और टमाटर की सब्जी भी बन रहा है, बनने ही वाला है। तो देखते हैं कैसा टेस्ट है, तो उस हिसाब से इसमें रेटिंग देंगे। और ये टेस्ट करने वाला है मैं और मेरा एक और दोस्त। तो आपको भी अगर टेस्ट करना है तो आ जाइए हमारे घर, बता देंगे हम लोकेशन। ओके, तो चलते हैं गाइस, बाय बाय।